धरती पर एक ऐसी जगह है जहां हर मिनट कोई ना कोई किसी का शिकार बन रहा होता है। ये है अमेज़न वर्षावन, दुनिया का सबसे बड़ा वर्षावन। यहाँ 30 लाख से भी ज्यादा तरह के जानवर और पौधे पाए जाते हैं। इस घने जंगल में जैगुआर पेड़ों और झाड़ियों के बीच छिपकर अपने शिकार का इंतजार करता है, जबकि नदियों में ग्रीन एनाकोंडा और ब्लैक कैमन घात लगाए बैठे रहते हैं। लेकिन सबसे हैरान करने वाली बात, अमेज़न इतना ज्यादा ऑक्सीजन और नमी पैदा करता है कि इसे अक्सर पृथ्वी के फेफड़े कहा जाता है। और इसके कुछ हिस्से इतने घने और रहस्यमयी हैं कि वहां आज भी इंसान बहुत कम पहुंच पाए हैं। यानी अमेज़न सिर्फ एक जंगल नहीं, ये धरती का सबसे बड़ा और रहस्यमयी वन्य जीव साम्राज्य है।